So, today we are going to discuss fourth factor affecting individual demand. So, bete, fourth factor which affects the demand of an individual is taste and preferences. Firstly, taste and preferences is a wider term. It does not mean ki aapka taste. It includes terms like fashions, customs, even climatic changes. Okay, so it's a wider term. We make a use of two terms to explain this factor. One, favorable taste and preferences. Another, unfavorable taste and preferences. So, agar kisi bhi commodity ki taraf aapka taste favorable hai, theek hai, taste favorable ka matlab yahi nahi hai ki aapko wo khane mein achcha lagta hai ya dekhne mein achcha lagta hai. जैसे कि फेस्टिवल सीजन है, उस केस में टेंडेंसी है इंडियंस में या ऑल ओवर दी वर्ल्ड टेंडेंसी होती है फेस्टिवल में स्वीट्स घर में बनाते हैं और स्वीट्स डिस्ट्रीब्यूट करते हैं. इंडिया में हम मिठाइयां बनाते हैं, बाकी फॉरेन कंट्रीज में चॉकलेट्स या केक्स पाइज ये चीजें बनाते हैं, है ना. तो ऐसे सीजन में इन चीजों की डिमांड बढ़ जाती है. तो जब कोई भी फेस्टिवल सीजन है तो हम कहेंगे वी डेवलप अ फेवरेबल टेस्ट फॉर दैट पर्टिकुलर वन. सिमिलरली जब क्लाइमेटिक चेंजेस आते हैं लाइक दीज डेज समर्स आर देयर, टेम्परेचर इज हाई, सो डिमांड फॉर कोल्ड ड्रिंक्स वुड बी मोर. दैट इज वी हैव अ फेवरेबल टेस्ट फॉर कोल्ड ड्रिंक्स. वेयर एज एज सून एज द विंटर सीजन सेट्स इन, the demand for cold drinks would go down and that of hot drinks would go up. That is, there would be unfavorable taste and preferences for cold drinks and favorable taste and preferences for the hot drinks. It also includes terms like customs, even fashions. So these days, say denim jackets are in, so the demand for denim jackets would be more. There is a favorable taste for denim jackets. Once the fashion, it goes out of fashion, trend se bahar chali gayi, to uski demand kam ho jayegi. So kehne ka matlab ye hai, kisi commodity ki demand zyada hogi ya kam hogi, wo ek aur factor ke upar depend karta hai, wo hai taste and preferences. If there is a favorable taste and preference for a particular commodity, its demand will be more. On the other hand, there is an unfavorable taste and preferences for a particular commodity, its demand will be less. Okay? See, when we are discussing these factors, we are discussing the effect of single factor on the demand of a commodity. But actually what happens? Demand is not affected by individual factors. Demand is collectively affected by all the factors. Like I asked you in the beginning, one question, bete, price of pen is rupees 10. How many pen would you be demanding at this price? Your answer were different. All of you wanted to buy different quantity of good. Ab, wo kis kis factor ke upar depend karta hai? Price ke upar bhi depend kar raha hai. Aapki pocket money ke upar bhi depend kar raha hai. आपके किसी ने कहा मेरे को जीरो पेन लेना है, मैंने कहा क्यों, उसने कहा मुझे दस वाले पेन नहीं पसंद, मेरे को अच्छे पायलट के पेन पसंद है. यहां पर कौन सा फैक्टर आ गया? टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस का. क्लियर? सो मेनी फैक्टर्स कलेक्टिवली अफेक्ट डिमांड, बट जब हमने स्टडी करना है फैक्टर्स को तो हमें बाकी फैक्टर्स कॉन्स्टेंट मान के चलना पड़ता है. हम सिर्फ एक का इफेक्ट देखते हैं, है ना. We see the effect of only one factor on the demand. So this much is, this factor is clear. Next, moving on to the next factor, which is expectation regarding future price. Again, very interesting factor. But the demand for a commodity does not only depend upon the current price of the commodity. It also depends upon the future price of the commodity. How? I will give you an example. ठीक है, you will answer me. Say price of sugar is rupees 50 per kg. ठीक है,
आपके घर में शुगर खत्म हो गई, मम्मा ने आपको 200 रुपए का नोट दिया और आपको बोला कि 4 किलो शुगर ले आ, राइट? यू आर विलिंग टू बाय 4 केजीज ऑफ शुगर व्हेन द शुगर इज प्राइस्ड एट ₹50 पर केजी. यू वेंट टू द मार्केट, शॉप पे गए, वहां पे शॉपकीपर को आपने किसी से बात करते सुना कि भाई शुगर की मार्केट बहुत डाउन हो गई है, कल को शुगर का प्राइस ₹30 पर केजी हो जाना है. यू ओवरहर्ड हिम, व्हाट विल बी योर रिएक्शन? आपको कहोगे कोई बात नहीं, चलो 4 किलो आपने सुना अनसुना कर दिया और 4 किलो 200 रुपए की शुगर लेके आ गए, ऐसे ही रिएक्ट करोगे? नहीं. क्या करोगे? घर में फोन करोगे, मम्मा शुगर जरूरी चाहिए, कल को 200 रुपए में, अभी अभी कितनी आ रही है 200 रुपए में? 4 किलो. कल को कितनी आ जाएगी? ज्यादा आएगी? 6.5 किलो आएगी? चलो 6 किलो आएगी, ठीक है. तो मम्मा ने कहा ऐसे करो बेटे, घर में बिल्कुल चीनी नहीं है, एक पैकेट ले आओ, ठीक है. अब आपने क्या किया, शुगर इज प्राइस्ड एट ₹50, यू वॉन्टेड टू बाय 4 केजी, यू एंडेड अप बाइंग ओनली 1 केजी ऑफ शुगर. नो चेंज इन प्राइस, स्टिल यू आर बाइंग लेस बिकॉज यू एक्सपेक्ट द फ्यूचर प्राइसेस टू फॉल इन टू फॉल. व्हाट आर यू एक्सपेक्टिंग? यू आर एक्सपेक्टिंग दैट टुमारो शुगर प्राइस विल बी लेस. सो व्हेन यू एक्सपेक्ट, आपने क्या किया, जब आपको लगा कि कल को शुगर का प्राइस ₹30 पर केजी होगा, तो आज आपने अपनी डिमांड कम कर दी, इजंट इट? ऐसा ही हुआ. सो डज दिस फैक्टर अफेक्ट योर करंट डिमांड और नॉट? कैसे अफेक्ट किया? इफ द कंज्यूमर एक्सपेक्ट्स फ्यूचर प्राइसेस टू फॉल, हिज डिमांड फॉर द कमोडिटी विल बी लेस. ऑन द अदर हैंड, इफ यू ओवरहर्ड द शॉपकीपर सेइंग टू द अदर पर्सन के भी शुगर की शॉर्टेज हो रही है, शुगर के प्राइसेस बहुत बढ़ने वाले हैं, एक दो दिनों में ना ₹70 पर केजी हो जानी है शुगर, व्हाट विल बी योर रिएक्शन नाउ? अगेन यू विल कॉल एट होम कि ऐसे ऐसे मैंने बात करते सुना है, तो मम्मा आपको बोलेंगे अच्छा 200 रुपए का मैंने नोट दिया, आपके पास कितने अपने पैसे हैं पर्सनल? आपने कहा मेरे पास 200 रुपए का नोट है अपना. तो मम्मा क्या कहेंगी कि ऐसे करो 10 किलो शुगर ले आओ या 8 किलो शुगर ले आओ. यस, योर डिमांड विल इंक्रीज और नॉट? व्हाट हैपेंड नाउ व्हेन द कंज्यूमर एक्सपेक्ट्स प्राइसेस टू राइज इन फ्यूचर, ही विल डिमांड मोर ऑफ द कमोडिटी टुडे. जब एक कंज्यूमर को लगता है कि फ्यूचर में प्राइसेस बढ़ने वाले हैं, तो वो क्या करेगा, आज ज्यादा खरीदेगा. ही विल बाय. डिमांड के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा? डिमांड विल इंक्रीज. सो क्लियर हो गया ये फैक्टर भी? दोनों पॉइंट्स क्लियर हो गए? अगर आपको लगता है फ्यूचर में प्राइसेस कम होने वाले हैं, तो आज आपकी डिमांड कम हो जाएगी. अगर आपको लगता है कि फ्यूचर में प्राइसेस बढ़ने वाले हैं, तो आज आपकी डिमांड सेम प्राइस पर भी ज्यादा हो जाएगी. सो दीज 5 फैक्टर्स, ओन प्राइस ऑफ द कमोडिटी, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड, इनकम ऑफ द कंज्यूमर, टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस एंड एक्सपेक्टेशंस रिगार्डिंग फ्यूचर प्राइसेस, ऑल दीज फैक्टर्स अफेक्ट द डिमांड ऑफ एन इंडिविजुअल. नाउ लेट अस डिस्कस व्हाट आर द फैक्टर्स which affect market demand. What is market demand? Sum total of individual demand. Market demand is nothing but the sum total of individual demand. So sum, agar aap sabki demand maine add kar li, to mere paas aa gaya market demand. So market demand किस किन फैक्टर के ऊपर अफेक्ट करती है?
demand, market demand for a commodity X is a function of price of X, price of Y, income of the consumer, taste and preferences, expectation regarding future prices, and size and composition of population and distribution of income. Yes, Pura? What's wrong? So, all these factors we have already discussed. ये पांचों factors common है, हम discuss कर चुके हैं. ये individual की demand को भी affect करते हैं और market की demand को भी affect करते हैं. इसके अलावा दो और factors हैं, size and composition of population. How this factor affects market demand? So very much obvious. If size of market is large, demand for commodity will be large, more, isn't it? अगर आपकी क्लास में लेटर से कोई चैरिटी करने के लिए आया है और पेन बेच रहा है, ठीक है, अगर आपकी क्लास में 10 बच्चे आए हैं तो 10 बच्चे ही पेन लेंगे ना. अगर 20 बच्चे आए हैं तो 20 ले लेंगे. तो क्या देखना चाहिए जो मार्क बेचने आ रहा है, किस दिन अटेंडेंस ज्यादा है, ठीक है, क्योंकि मार्केट का साइज मार्केट की डिमांड को अफेक्ट करता है, ठीक है. सो वेयर द साइज ऑफ पॉपुलेशन और साइज ऑफ मार्केट इज लार्ज, मोर डिमांड विल बी देयर, एंड वेयर द साइज ऑफ मार्केट और साइज ऑफ पॉपुलेशन इज लेस, डिमांड विल बी लेस. नॉट ओनली साइज, कंपोजिशन ऑफ पॉपुलेशन इज ऑल्सो अनदर डिटर्मिनेंट ऑफ मार्केट डिमांड. कंपोजिशन का मतलब वेदर द पॉपुलेशन कंप्राइजेस मोर ऑफ मेल और फीमेल, और वेदर इट कंप्राइजेस मोर ऑफ चिल्ड्रेन, एडल्ट्स और एजेड पीपल. सो लेट अस से आपको कोई बिजनेस शुरू करना है, आप ये सोच रहे हो कौन सी कमोडिटी प्रोड्यूस करें, और आपने देखा इंडिया में, इंडिया की पॉपुलेशन में बच्चों की प्रपोर्शन ज्यादा है, ठीक है, तो इसका मतलब वो गुड्स की डिमांड जो चिल्ड्रन कंज्यूम करते हैं ज्यादा होगी. दैट कुड बी टॉयज, ठीक है, और से टॉनिक्स, बच्चों के लिए जो टॉनिक्स बनते हैं वो चीजें, इनकी डिमांड ज्यादा हो. ऑन द अदर हैंड, अगर एडल्ट की प्रपोर्शन ज्यादा है, यूथ ज्यादा है, तो उस केस में मोबाइल फोन्स, आप देखो ओटीटी प्लेटफॉर्म, पता है क्या है ओटीटी, क्या होता है, फुल फॉर्म क्या है इसकी, हाँ, ओटीटी, ओवर द टॉप, ये जो आप सब्सक्रिप्शन लेते हो नेटफ्लिक्स प्राइम, ठीक है, यानी आपके इट्स टाइम कोई फिक्स नहीं है, जब आप केबल लगवाते हो एक चैनल आता है तो चैनल में फिक्स टाइम पे आपके प्रोग्राम्स आ रहे हैं, आपको उसी टाइम पे देखना पड़ता है. लेकिन ये जो ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म है, जैसे कि नेटफ्लिक्स हो गया, प्राइम हो गया, हॉटस्टार हो गया, जी फाइव हो गया, ये अपनी प्रोडक्शन खुद करते हैं, सीरीज बनाते हैं या मूवीज बनाते हैं, और उसकी आपको सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ती है, आप अपने फ्लेक्सिबल टाइम के अकॉर्डिंग देख सकते हो. तो कौन सी पॉपुलेशन में ये ज्यादा सक्सेसफुल है, जहां पर यूथ ज्यादा है. सो यू कैन सी देयर डिमांड इज इंक्रीजिंग इन इंडिया बिकॉज ऑफ मोर प्रपोर्शन ऑफ यूथ इन इंडिया, ठीक है. तो मोबाइल फोन्स हो गया, आप लैपटॉप कह लो, ये सारी चीजों की रेशो डिमांड ज्यादा होगी. सिमिलरली अगर एजेड पर्सन ज्यादा है तो स्पेक्स, मेडिसिन, ठीक है, इन चीजों की डिमांड ज्यादा होगी. सो दिस इज अगेन अनदर फैक्टर
which affects market demand. Demand of that commodity will be more whose proportion in the population is higher. ठीक है बच्चे, करें आगे. नेक्स्ट फैक्टर विच अफेक्ट्स मार्केट डिमांड इज डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम. हाउ इनकम इज डिस्ट्रीब्यूटेड? इनकम कुड बी अनइक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड और इट कुड बी इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड. सो हाउ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम अफेक्ट्स डिमांड फॉर ए कमोडिटी? Again, I will be explaining it with the help of an example. Say there are 50 students in your class. I have 1,000 rupees with me. ठीक है? I distributed 1,000 rupees amongst 50 of the students equally. मैंने क्या किया? 1,000 रुपए मुझे दिए कि ये आपकी क्लास का प्राइस आया है. 1,000 रुपए बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए. मैंने क्या किया? मैंने 1,000 रुपए बच्चों में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दिए. एवरी चाइल्ड गॉट 20 रुपीस. ठीक है? सो लेट अस से ऑल ऑफ यू डिसाइडेड कि लेट्स गो टू द कैंटीन, ड्रिंक कोल्ड ड्रिंक और जूस. 20 रुपए का एक जूस का पैकेट आता है, आप सबने उससे जूस पे लिया. तो 50 डिमांड जूस कितने पैकेट लग गए? 50, है ना? टेक अनदर एग्जाम्पल. आपकी क्लास का प्राइस आया, 1,000 रुपए प्राइस आया. मैंने कहा कि भाई 5 बच्चों ने मेहनत की थी इसके लिए, ज्यादा, तो मैंने उन 5 बच्चों में 100-100 रुपए डिस्ट्रीब्यूट कर दिए. कितने रुपए डिस्ट्रीब्यूट कर दिए? 5 स्टूडेंट्स को. फाइव स्टूडेंट्स में मैंने 500 रुपीस, या ऐसे करो 800 रुपीस डिस्ट्रीब्यूट कर दिए. बाकी कितने स्टूडेंट्स बचे? 45. उनके लिए कितने पैसे बचे मेरे पास? 200 रुपए. 200 रुपए जब डिस्ट्रीब्यूट हो गया ऑलमोस्ट 5 रुपीस ईच, ऑन एन एवरेज 5-6 रुपए के बीच में आया हर एक को. ठीक है, अब देखो, अब डिमांड, ये लोग जो है 5 बच्चों में 800 रुपए डिस्ट्रीब्यूट हुए, यानी 175 ईच ऑलमोस्ट हो गए सबके पास. ये लोग एक जूस, नहीं तो कम से चलो दो दो जूस भी इन्होंने अगर पी लिए, कितने जूस पी लेंगे? अगर दो दो भी पी लिए एक बच्चे ने, टोटल कितने जूसेस पी लेंगे? 10 जूस. और ये लोग जूस नहीं पी पाएंगे, दे हैव ओनली 5 रुपीस. ठीक है, जब इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हुए थे तो जूस की डिमांड कितनी थी? 50, हर एक ने एक एक पैकेट ले लिया था. अभी जूस की डिमांड कितनी है? 10. क्या फर्क पड़ा? व्हाट फैक्टर अफेक्टेड द डिमांड ऑफ जूस? कैसे अफेक्ट की? अगर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है तो डिमांड, अगर अनइक्वल है तो डिमांड कम होगी. क्योंकि जिसके पास ज्यादा पैसा है बेटे, वो ये तो नहीं है जूस पीता ही जाएगा, उसकी एक लिमिट आ जाएगी, वो बाकी की मनी सेव कर लेगा, है ना? सो क्लियर हो गया पॉइंट? इफ इनकम इज इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड, डिमांड फॉर कमोडिटी विल बी मोर. ऑन द अदर हैंड, इन केस ऑफ अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, डिमांड विल बी लेस. जहां पे इनकम अनइक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है, हम क्या कहते हैं उस इकोनॉमी में क्या प्रेजेंट होता है? थिंक ऑफ इट, अगर इंडिया में इनकम की डिस्ट्रीब्यूशन अनइक्वल है, देयर इज इनकम इनइक्वालिटीज, इनकम डिस्पैरिटीज प्रेजेंट इन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम. क्लियर बेटे? सो वी आर डन विद द फैक्टर्स affecting demand of the commodity. Now let us proceed towards next topic, demand schedule.
demand schedule. So note it down, demand schedule refers to a schedule showing various quantities, of a commodity demanded at various prices. Demanded at various prices. It is of two types: individual demand schedule, market demand schedule. Individual demand schedule refers to various quantities of a commodity demanded by an individual buyer. At various prices, demanded by an individual buyer at various prices. Samajh lo pehle, demand schedule. Bete, whenever we make use of this word schedule, it means table. Ye ek table hai, demand schedule. क्या शो करता है? अलग अलग प्राइसेस पे कंज्यूमर एक कमोडिटी की कितनी क्वांटिटी लेने को तैयार है. सो जब आप इसको एक टेबुलर फॉर्म में रिप्रेजेंट कर देते हैं, लाइक आई आस्क्ड यू, बेटे 10 रुपए का पेन है, कितने लेने हैं? ठीक है, फिर मैंने पूछा 8 रुपए का हो गया, आप कितने ले लोगे? 6 रुपए पे कितने लोगे? इस सारी डेटा को जब मैंने एक टेबल में रिप्रेजेंट कर दिया, वो आ गया मेरे पास डिमांड शेड्यूल. तो क्या शो कर रहा है? वेरियस क्वांटिटीज ऑफ ए कमोडिटी विच द कंज्यूमर्स आर एबल एंड विलिंग टू बाय, या सिंपल लिख दो, डिमांडेड बाय द कंज्यूमर्स एट वेरियस प्राइसेस. सो अगर मैं एक इंडिविजुअल बायर की डिमांड को शेड्यूल में पुट कर रही हूँ, टेबल फॉर्म में लिख रही हूँ, रिप्रेजेंट कर रही हूँ, वो इंडिविजुअल डिमांड हो गया. अगर मैं सबकी कलेक्टिव डिमांड लिख रही हूँ, वो मार्केट. तो सबसे पहले इंडिविजुअल डिमांड डिफाइन कैसे करना है? इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल रेफर्स टू द वेरियस क्वांटिटीज ऑफ ए कमोडिटी विच एन इंडिविजुअल बायर डिमांड्स एट वेरियस प्राइस. ठीक है, इसको नोट डाउन कर लो. ये हो गया आपका इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल. किसी भी कमोडिटी का लेटर से इट इज डिमांड शेड्यूल, इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल ऑफ कमोडिटी एक्स. सो प्राइस इज इन रुपीस, क्वांटिटी डिमांडेड इज इन केजीज. ऑल ऑफ यू विल नोट इट डाउन, क्योंकि आगे हमने कर्व बनाना है. डायग्राम्स कभी भी सुन के नहीं आते हैं, बनाने पड़ते हैं. चलें आगे. मार्केट डिमांड शेड्यूल. व्हाट इज मार्केट डिमांड शेड्यूल? चलो इसकी डेफिनेशन मैं बाद में बताती हूँ. अगर मैं इसका शेड्यूल बना के आपको दिखाती हूँ, देखो ये एक्स कमोडिटी का प्राइस है 1 रुपी. हमारी मार्केट में दो बायर हैं, ए और बी. तो मैंने ए से पूछा, भाई 1 रुपी की कमोडिटी है,
हाउ मेनी यूनिट्स यू आर विलिंग टू बाय, उसने मेरे को बोला ऐसे करो 50 यूनिट्स दे दो मेरे को, आई एम रेडी टू बाय 50 यूनिट्स. मैंने बी से पूछा, ही इज रेडी टू बाय 60. मैंने शेड्यूल में अपना डेटा नोट डाउन कर लिया. फिर एट 2 रुपीज ही इज रेडी टू बाय 40 यूनिट्स, बी इज रेडी टू बाय 50. एट प्राइस रुपीज 3 हिज क्वांटिटी डिमांडेड इज 30, बीज क्वांटिटी डिमांडेड इज 40. एट प्राइस रुपीज 4 20 30, एट प्राइस रुपीज 5 ही इज विलिंग टू बाय 10 यूनिट्स, ही इज विलिंग टू बाय 20 यूनिट्स. ठीक है, हाउ कैन वी फाइंड आउट मार्केट डिमांड? एनी वन, एट प्राइस रुपी 1 वॉट इज द मार्केट डिमांड? इट इज 50 प्लस 60. मार्केट डिमांड इज अ सम टोटल ऑफ क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ ए एंड क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ बी. तो जितने भी बायर्स हैं, एन नंबर ऑफ बायर्स हैं, तो एन नंबर ऑफ बायर्स की डिमांड को ऐड कर दो. यहां सिंप्लिसिटी से एक हमने अज्यूम कर लिया, देर आर ओनली 2 बायर्स. सो मार्केट डिमांड इज क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ ए प्लस क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ बी, 110 यूनिट्स. एट रुपीज 2 क्वांटिटी मार्केट डिमांड इज 10. दिस इज योर मार्केट डिमांड शेड्यूल. व्हाट डज इट शो? Various quantities which all the buyers in the market are able and willing to buy at various prices. Now you can write it down. Market demand schedule refers to a schedule showing various quantities which all the buyers are various quantities of a commodity which all the buyers in the market are able and willing to buy at various prices. ठीक है, दिस इज अबाउट डिमांड शेड्यूल. कमिंग टू डिमांड कर्व, व्हाट इज अ डिमांड कर्व? एनीवन, व्हाट इज अ डिमांड कर्व? बेटे डिमांड कर्व इज नथिंग, इट इज ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डिमांड शेड्यूल. जब हम इस शेड्यूल को डायग्राम में रिप्रेजेंट कर देंगे, हमारे पास एक कर्व आएगा, उस कर्व को कहेंगे डिमांड कर्व. वो कर्व क्या शो करेगा? क्वांटिटीज डिमांडेड बाय द कंज्यूमर एट वेरियस प्राइसेस. जो डिमांड शेड्यूल शो कर रहा है, वही डिमांड कर्व ने शो करना है. रिप्रेजेंटेशन अलग है, चीज तो सेम है, इजंट इट? आपके मार्क्स को मैंने रिपोर्ट कार्ड में इस तरह से लिख दिया, या मैंने रिपोर्ट कार्ड में ये बार्स बना दिए, रिप्रेजेंट क्या हो रहे हैं? मार्क्स ऑब्टेंड बाय स्टूडेंट इन वेरियस सब्जेक्ट्स, इजंट इट? इसी तरह से डिमांड कर्व शोज द सेम थिंग, दैट इज अ रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड. सो यू कैन नोट डाउन डिमांड कर्व, इट्स अ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डिमांड शेड्यूल. इट शोज क्वांटिटीज, वेरियस क्वांटिटीज ऑफ ए कमोडिटी डिमांडेड at various prices, demanded
at various prices. It is also of two types, isn't it? Individual demand curve, market demand curve. Individual demand curve kya hai? It is diagrammatic representation of individual demand schedule. Kya show karega individual demand curve? Various quantities demanded by an individual buyer. Various quantities demanded by an individual buyer at various prices. So now we will be drawing demand curve. Okay, we'll do it tomorrow. Now the time is up.